है बिना डीबी के लड़के जो है आपको आवाज़ सुना रहे हैं एकरा पॉविक की। तो गाइस क्या हाल चाल, तो स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। तो गाइस आज का जो व्लॉग है बहुत ज़्यादा बढ़िया होने वाला है, क्योंकि आज जो होने वाले हरिद्वार एकरा पॉविक का एग्जॉस्ट लगवाने वाले हैं विद बैंड पाइप। तो हम एग्जॉस्ट के अलावा एकरा पॉविक के अलावा जो है काफ़ी सारे जो एग्जॉस्ट हैं उनकी भी आपको जो है साउंड सुनाने वाले हैं कि अपाची के अंदर अगर जो है एग्जॉस्ट लगाया जाए उसकी साउंड कैसी होती है। मैंने अपने दोस्त को भी जो है कॉल कर दिया है, वो जो है रेडी हो रहा है अपने घर में। अभी जो है पहले मुझे जो है उसके पास जाना है, उसे लेना है और फिर उसके बाद जो है हमें जो है हरिद्वार के लिए निकलना है। तो गाइस बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाला है व्लॉग में जो है एंड तक बने रहिएगा, लास्ट तक वीडियो को देखिएगा और उसके बाद जो है आप भी बताइएगा आपको जो है कौन सी साउंड जो है अच्छी लगी है एग्जॉस्ट के अंदर। तो भाई जल्दी से चलते हैं। गाड़ी है तो कुछ इस तरीके से है, देख लो आप। शॉर्ट्स में तो देखते ही हो, लॉन्ग वीडियो में नहीं देखा होगा आपने शायद। तो इस तरीके से लगती है अपनी गाड़ी। वॉशिंग वगैरह नहीं कर रही है अभी। ओके बढ़िया। में लगा रहे नहीं तो जा रहे दवाई लगा रहे कौन सा एकरा पॉविक। अब जाके देखते हैं वहाँ पे साउंड ठीक है, बढ़िया रहेगी। एकरा का ज्यादा वो नहीं है, पुलिस से ना उसमें टीवी की लग सकता है। और ये आ चुके हैं हमारे कुणाल भाई। भाई जब अपनी गाड़ी में एग्जॉस्ट लग जाएगा सबके रिएक्शन देख लो और अभी के रिएक्शन देख लो। अभी तो ज्यादा लोग जो है मेरे को नहीं देख रहे हैं, लेकिन एग्जॉस्ट लगने के बाद दिखाएंगे आपको रिएक्शन पकड़ने वाले बिल्कुल। चलिए गाइस हम जो है आ चुके हैं हरिद्वार साई ऑटो अपने दोस्त के साथ। देख सकते हैं आप हमारी गाड़ी का जो है वर्क जो है स्टार्ट हो चुका है एकरा पॉविक एग्जॉस्ट लगने के लिए। तो भाई जो एग्जॉस्ट है वो जो है कटिंग करके निकाला जाएगा, विद बैंड पाइप नहीं लग रहा है हमारा एग्जॉस्ट ना। पहले हमें लगा था एग्जॉस्ट के साथ आएगा, तो एग्जॉस्ट के साथ भैया हमें वेट करना पड़ेगा और यहाँ वेट करना पॉसिबल नहीं है। तो अभी जो बैंड पाइप का सीन कुछ ऐसा है कि यहाँ से जो है हम कटिंग करेंगे और कटिंग करने के बाद जो है तब एग्जॉस्ट जो है फिट होगा। गाइस पहले एकरा पॉविक का एग्जॉस्ट के साउंड सुन लीजिए आप। निकालने की जरूरत ही नहीं है, वैसे तेल का हो रहा।
ये है भाई SC प्रोजेक्ट। बहुत लाउड है भाई। ये मेरा वो टीवी किलर है, वो भी टीवी किलर है। भाई आरो का नहीं है ये भाई TOCE और ये एग्रापोविक का एक और लोनिक्स। भाई इनकी साउंड और सुन लो। भाई भाई अभी जो है बिना टीवी के जो है आपका बात सुना रहे हैं एग्रापोविक की। अभी टीवी किलर निकाल चुके हैं हम। भाई एक एग्रापोविक का ही है। अलग ये इसका क्या था साउंड नहीं पड़ते। चलो हाँ ये वाला तो सुना देता, बाकी जो दो रह गए थे। सूप भी हो रही ना यार। बेस बहुत है, बेस बहुत ज्यादा बेस है। ये वाला दिखाना है, ये वाला सबका बाप यही लग रहा। बहुत इसमें टीवी किलर नहीं है ना, विदाउट टीवी किलर। बहुत तगड़ा। इससे बड़े आवाज है। हाँ इसकी लेकिन ज्यादा प्यारी है। देना फुल, देना फुल लगाना। कमेंट सेक्शन में बताना आपको कौन सी आवाज़ जो है ज़्यादा प्यारी लग रही थी, कौन सी ज़्यादा आपको बढ़िया लगी है। और भाई इनकी जो शॉप है हरिद्वार में साई ऑटो के नाम से है। नियर बाई क्या पड़ता भी है, रानीपुर मोड़ के पास है। ये सब एग्जॉस्ट वगैरह काफ़ी कम प्राइस में आपको जो है मिल जाएंगे। अवधूत मंडल। हाँ अवधूत मंडल तानिया अवधूत मंडल साई ऑटो। तो भाई जिसे भी जो है प्रोजेक्ट वगैरह लगाने हो, बहुत ज़्यादा कम प्राइस में जो है बहुत बढ़िया बढ़िया एग्जॉस्ट का कलेक्शन इनके पास वो सब लग जाएगा। तो भाई जो नंबर बताएंगे वो जो डिस्प्ले में जो है नंबर शो कर दूंगा मैं, आप जो है नंबर जो है वहाँ से जो है नोट करके कॉल भी कर सकते हो। कभी भी किसी टाइम भी कॉल करके बात कर सकते हैं, किसी टाइम भी आप जो है कॉल करके बात कर सकते हो, जानकारी ले सकते हो। और यहाँ पे कोई भी आ सकते हो। हाँ मालिक की शॉप का नाम है किस शेट्टी। किस शेट्टी? अंकित शेट्टी है उनका ओनर का नाम। तो फाइनली गाइस हमारा जो एग्रापोविक का एग्जॉस्ट जो है इसमें फिट हो चुका है। देख सकते हैं आप इस तरीके से कुछ जो है हमने कटिंग करके जो है लगवाया एग्जॉस्ट की साउंड जो है बहुत प्यारी है। और ये जो हेलमेट है बनी का हेलमेट, ये हमने जो है परचेज़ किया है। और गाड़ी में जो हमने लगाया है ये जो हैंडल बार है, गार्ड है, हैंड गार्ड ये लगवाए हैं लाइट वाले। ये दिखाया था आपको किस तरीके से चलते हैं। जब लाइट ऑन होगी, गाड़ी ऑन रहेगी तो ये ब्लू वाइट जलेगी, और जब इंडिकेटर देंगे
इंडिकेटर देने पे सर इस तरीके से होगा। तो अभी जो है भैया इसे टाइट कर रहे हैं, थोड़ा यहाँ पर जो है ब्रेक स्प्रे करा रहे हैं ताकि ज़्यादा वार्ड ना लगे। तो गाइस अपनी गाड़ी का कुछ लुक इस तरीके का हो चुका है अब। तो गाइस कमेंट सेक्शन में बताइएगा कौन सा वाला एग्जॉस्ट की आवाज़ आपको जो है प्यारी लगी। तो आज का जो वीडियो था वो इतना ही था। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।